بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم برادران اسلام مسلمان کی جو پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ علم حاصل کرے اور اس علم کو لوگوں تک قرآن و سنت کے انداز میں پہنچایا جائے مسلمان کی یہ جو ذمہ داری ہے جس کا دوسرا نام ہے دعوت و تبلیغ امر بالمعروف نہی عن المنکر اس فریضے سے جو چیز ہونے والا ہے وہ ہے شیطان کی مخالفت کیونکہ شیطان کبھی اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ مسلمان دعوت و تبلیغ کے میدان میں لگ جائے اس لیے وہ ہمیشہ جو لوگ دیندار ہوتے ہیں ان کو لڑانے کی بھی کوشش کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وقل لعبادی یقول التی ہی احسن ان الشیطان ینزغ بینہم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے ان بندوں سے کہہ دو جو کیا کہتے ہیں اچھی بات کہتے ہیں ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وقل لعبادی یقول التی ہی احسن میرے وہ بندے جو اچھی بات کہتے ہیں ان سے کہہ دو ان الشیطان ینزغ بینہم شیطان تمہارے درمیان جھگڑے کھڑا کرتا ہے جب شیطان جھگڑے کھڑا کرتا ہے تو کیا کیا جائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری جگہ فرمایا وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اگر آپ کو شیطان جھگڑے میں مبتلا کرتا ہے زبردست وہ بھی تو آپ اللہ کے پناہ میں آ جائیے بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بہت اچھے انداز میں سننے اور جاننے والا ہے برادران اسلام آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ لوگوں کو دوزخ سے بچائے اور جنت کی طرف بلائے جب آپ اس فریضے کو لے کر اٹھیں گے تو شیطان آپ کی مخالفت شروع کرے گا شیطان کی مخالفت کوئی معمولی مخالفت نہیں ہے اس کی مخالفت بہت پرانی ہے اور آج بھی ہے اور آئندہ بھی رہے گی شیطان کیا چاہتا ہے شیطان بس یہی چاہتا ہے کہ انسان دوزخ کو چلے جائے اور دائی یہ چاہتا ہے کہ انسان دوزخ سے نکل جائے جب آپ شیطان کی مخالفت میں آ گئے ہیں تو خبردار شیطان آپ کا کھلا دشمن ہے وہ کبھی بھی آپ پر کسی بھی طریقے سے حملہ کر سکتا ہے اس لیے آپ چوکن نہ رہیں اور خبردار رہیں میری ان باتوں سے آپ پریشان نہ ہو شیطان بہت کمزور ہے اس کی ساری کوششیں ناکام ہونے والی ہیں اگر آپ اللہ کے خاطر لوگوں کو دعوت دیتے رہیں گے تب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا اور شیطان ناکام ہو جائے گا شیطان آپ کو دعوتی میدان سے ہٹانے کے لیے آپ کے پیچھے جو محنت کرتا ہے وہ کچھ باتیں آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں
शैतान की पहली कोशिश ये होती है कि वो आप पर, आपका जो अल्लाह पर यकीन है, दीन इस्लाम पर यकीन है, उस यकीन को ख़त्म किया जाए। बहुत सारे मुसलमान, उनको अल्लाह पर पूरा यकीन नहीं होता, सही माने में इस्लाम है क्या, इसको मानना है या नहीं मानना है, इस मौजू पर वो बड़े तजज्जुब में होते हैं। हकीकत में शैतान की कोशिश है, क्योंकि अगर आप जिस ईमान पर ईमान रखे हुए हैं, अगर उसमें आप कमज़ोर हो जाएंगे, फिर आप दावत का काम नहीं कर सकते हैं। इसलिए इस किस्म के से जब वसवसे आते हैं, तो आप अपने आप को अल्लाह के पनाह में ले लीजिए और कह लीजिए अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अगर आप सही माने में अल्लाह की पनाह में रहने की कोशिश करेंगे, फिर शैतान आपके पास आएगा, आपके इखलास को ख़राब करेगा, आपको रियाकारी में मुबतला करेगा। आप इन सारी चीज़ों का जायज़ा लेते रहिए कि कहाँ तक मैं अपने इखलास को बाकी रखा हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं कि एक मरहले में जब इखलास के खिलाफ कोई काम हो जाए तो हम इखलास के दामन को छोड़ दें। आप पर जब आजमाइशें आएंगी, आप इखलास के दामन को नहीं छोड़ना, बल्कि अपने आप को अल्लाह के लिए रखना, ये आपकी जिम्मेदारी है। अगर आप हकीकत में ऐसे ही रहने की कोशिश करेंगे, फिर आपके पास आएगा और कहेगा कि भाई आप तो बड़े पक्के मुसलमान हो गए, एक काम करो, लोगों को जब आप दावत दे रहे हैं तो अल्लाह बोलकर मत बताओ, बल्कि दूसरे अल्फाज से अल्लाह का तारुफ करवाओ। बहुत सारे मुसलमानों को हमने देखा, जब वो दीन की खिदमत करते हैं, बिलखसूस जब गैर मुस्लिमों के सामने बात रखते हैं, तो अल्लाह का लफ्ज़ बोलते हुए आगे पीछे होते हैं और उनको बताने के लिए गॉड बोल लेते हैं, परमेश्वर बोल लेते हैं, महात्मा बोल लेते हैं, कुछ भी बोल लेते हैं, लेकिन अल्लाह बोलते हुए उनको डर महसूस होता है। ये महसूस करते हैं कि अगर हम अल्लाह बोलेंगे तो सामने वाला मुकर जाएगा, हमारी बातों को नहीं मानेगा। सामने वाला आपकी बात को माने या ना माने, ये उसकी जिम्मेदारी है, आपकी जिम्मेदारी है कि आप सही अंदाज में अल्लाह का तारुफ कराए। लोगों के सामने अल्लाह के बारे में बताना ही आपकी जिम्मेदारी है। وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ। यहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने दावत का मौजू अल्लाह बताया है, अल्लाह के दूसरे सिफात ने बताया है। तो जब आप किसी गैर मुस्लिम को बात बताते हैं, तो आप ये कोशिश करें कि अल्लाह क्या है वो बताएं, बजाय इसके कि गॉड को समझो वो अल्लाह है, परमेश्वर को समझो वो अल्लाह है, भगवान को समझो वो अल्लाह है, बजाय इसके आप ऐसे समझाएं कि अल्लाह हकीकत में माबूद बरहक वही है, हकीकत में इबादत के लायक वही है, उसके अलावा किसी दूसरे की इबादत ना की जाए। जब आप सही अकीदे की बात करेंगे, शैतान आपके पास आएगा और आकर कहेगा कि भाई आप सही अकीदे की बात कर रहे हैं, तो एक काम करो, बिदत के रास्ते को अपना लो। अगर आप बिदत के रास्ते से दावत देंगे, तो बहुत सारे लोग जल्दी से मुसलमान हो जाएंगे। बाज मुसलमानों को हमने देखा, वो गेरे रंग का ड्रेस पहन लेते हैं और लोगों को अल्लाह के बारे में बताते हैं, और वो ये समझते हैं कि गेरे रंग का ड्रेस पहनने से हम किसी भी हिंदू से अच्छी तरीके से बात कर सकते हैं और उनके सामने आसानी से बात जब बात रख सकते हैं, तो वो आसानी से मुसलमान हो सकते हैं। मेरे भाई, ये शैतानी वसवसे हैं, इससे अपने आप को बचाइए, क्योंकि जो आदमी आपके हाथ पर मुसलमान होगा, वो गेरे रंग का मुसलमान होगा। जब आपका मुसलमान, जो नया मुसलमान है, वो गैर गेरे रंग का मुसलमान है, तो उसके गेरे रंग उसका इस्लाम भी गेरे होगा और उससे कोई रिश्ता नहीं करेगा। नतीजा ये होगा, फिर वो मुर्तद हो जाएगा। शैतान की कोशिश ये होती है कि हमारी बातों को इधर से उधर ले जाया जाए। अगर आप सही माने में सही इल्म की तबलीग कर रहे हैं और अपने आप को कुरान सुन्नत के मुआफिक रखकर दावत का काम कर रहे हैं, तो फिर शैतान आपके पास आता है और कहता है कि भाई आप कुछ बड़े गुनाह कर लो। इससे शैतान को क्या फायदा है? शैतान को यही फायदा है कि आप अगर बड़े गुनाहगार हो जाएंगे, जिस पर आपकी मेहनत हो रही है, जब वो उसको मालूम होगा कि ये मुआशरे का बड़ा गंदा इंसान है, ये शराबी है, ये कबाबी है, ये जानी है, ये झूठा है, ये गीबत करने वाला है, ये खानदान में फूट डालने वाला है, ये बेनमाजी है, ये सच्चा इंसान नहीं है, हलाल हराम की तमीज नहीं करता, जब एक सामने जो गैर मुस्लिम है, जब उसको मालूम होगा, तब आपकी पूरी दावत का असर निकल जाता है। मिसाल के तौर पर आप अभी अल्लाह के बारे में बताएं, रसूल के बारे में बताएं, हलाल हराम के बारे में बताएं, और दूसरे घंटे में आप थिएटर में खड़े हुए हैं, इत्तेफाकन वो जिसको आप दावत दिए हैं, वो भी आपके पीछे आकर टिकट ले रहा है, आपकी दावत का असर क्या होने वाला है? आपकी पूरी दावत का असर खत्म हो जाता है।
एक आदमी को आप दावत दिए और एड्रेस देकर चले गए कि आपको इस्लाम कबूल करना है तो मेरे मोहल्ले में आ जाना। जब वो आपका एड्रेस लेकर आपके मोहल्ले में आता है, कोई मुसलमान मिल गया और पूछा किससे मिलना है, आपने कहा कि फलाने भाई से मिलना है, वो कहेगा अरे ये तो मोहल्ले का सबसे बड़ा झूठा इंसान है, इससे क्या आप लेना देना रखें, तो आपकी दावत का क्या होगा। अगर आपके आपके एड्रेस को लेकर आपके रिश्तेदार के पास पहुंच गया, आपका रिश्तेदार सामने वाले को कह दिया ये तो खानदान को फूट डालने वाला है, ये ऐसा लोगों से आप क्यों ताल्लुकात रखते हैं, तो जो आदमी इस्लाम को कबूल करना चाहता है उसकी दावत पर क्या होने वाला है। इसलिए अपने आप को गुनाहों से बचाए, बड़ा गुनाहों से बचाए। जब इंसान गुनाहों से बचने की बात करता है तो ये कहता है कि कल से छोड़ दूंगा, आज ये आखिरी बार है। जब भी कोई इंसान गुनाह करता है तो यही सोचता है कि ये मेरा आखिरी गुनाह है, इसके बाद कभी मैं गुनाह नहीं करूंगा। हकीकत में यह समझता है कि मौत मुझे कल आने वाली है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उज़कुरु हाज़िमल लज़्ज़ात अल मौत, मौत जो लज्जतों को खत्म करने वाली है उसको बार बार याद रखो। जो मौत कल आने वाली है वो आज भी आ सकती है, जो आज शाम में आने वाली है, आज आप जब गुनाह कर रहे हैं उस गुनाह के वक्त में भी आ सकती है। अगर आप गुनाह करते हुए मर जाएंगे क्या हमें दिखाएंगे अल्लाह तबारक व तआला को। अगर आप सही इल्म की भी तबलीग करेंगे, कुरान और सुन्नत के मुताबिक अपने आप को बनाने की भी कोशिश करेंगे, बड़े गुनाहों से भी बचने की कोशिश करेंगे, शैतान आता है और आकर कहता है कि छोटे छोटे गुनाह कर लो, ये तो अल्लाह तबारक व तआला माफ कर देगा। मेरे भाई अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो बड़े गुनाह को भी माफ कर सकता है, लेकिन छोटे छोटे गुनाहों को भी अल्लाह तबारक व तआला माफ कर सकता है। माफ कैसे करता है उसको समझ लीजिए। अल्लाह तबारक व तआला यकीनन माफ करने वाला है, लेकिन माफ करने के लिए भी उसके कुछ शरायत हैं, माफ करने के भी उसके कुछ तरीके हैं। मिसाल के तौर पर अल्लाह तबारक व तआला आपको माफ करना चाहे तो ऐसे भी हो सकता है कि आप गुनाह करें अल्लाह तबारक व तआला माफ कर दे। मगफिरत की एक शक्ल और भी है, वो है कि आप गुनाह करें और माफी मांगे अल्लाह तबारक व तआला माफ कर दे। तीसरी शक्ल, आप गुनाह करें आप माफी मांगे फिर अल्लाह तबारक व तआला आपको छोटी मोटी तकलीफों में मुबतला करे फिर आपके गुनाहों को माफ कर दे। एक शक्ल यह भी है कि आप गुनाह करें फिर आप माफी मांगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपको कुछ बड़ी तकलीफों में मुबतला करे, आपके गुनाहों को धुलाए फिर आपको माफ कर दे। एक शक्ल यह भी है कि आपको मौत के वक्त बहुत ज्यादा तकलीफ हो, बहुत तकलीफ हो, और उन तकलीफों को बर्दाश्त करने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला आपके गुनाहों को माफ कर दे फिर आपको जन्नती बनाए, ये भी एक मगफिरत की शक्ल है। मगफिरत की एक शक्ल यह भी है कि आपको कब्र में सजाएं मिले फिर क़यामत के दिन आपका हिसाब किताब आसान हो जाए, ये भी एक मगफिरत की शक्ल है। एक मगफिरत की शक्ल यह भी है कि आप क़यामत के दिन दर दर मारो मारो फिरते रहे, पसीने में डूबा रहे, फिर अल्लाह तबारक व तआला बुलाए आसानी से हिसाब लेकर आपको माफ कर दे, ये भी एक मगफिरत की शक्ल है। एक मगफिरत की शक्ल यह भी है कि अल्लाह तबारक व तआला आपके गुनाहों को बताए कि आपने ये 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 गुनाह किया है पर्दे की आड़ में, और कहा कि मैंने इन गुनाहों को दुनिया में इन गुनाहों पर मैंने दुनिया में पर्दा डाला रखा, आज मैं सत्तार हूँ, आज भी तेरे गुनाहों को मैं माफ करना चाहता हूँ, जा मैंने तुझे माफ कर दिया, ये भी एक मगफिरत की शक्ल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यह मरहला हर मुसलमान पर से गुजरने वाला है, जब इस मरहले में से गुजरेगा अल्लाह तबारक व तआला उनमें से किसी एक गुनाह पर उंगली रख ले और पूछ ले कि तूने ऐसा क्यों किया, तो इंसान के पास कोई जवाब नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला उस मरहले से आपको निकाल दे और माफ कर दे। एक मगफिरत की शक्ल यह भी है कि अल्लाह तबारक व तआला फैसले कर रहा है कि ये जन्नत है ये दोज़खी है, उस वक्त में आपने चार में से किसी एक का हक अदा किया जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनकी दुआएं और बददुआएं दोनों लायक जो है कबूल की जाएंगी, वह अल्लाह तबारक व तआला के अर्श को थाम कर क़यामत के दिन रोएंगे गिड़गिड़ाएंगे और कहेंगे मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व मन क़तअनी क़तअहुल्लाह, ए अल्लाह जिसने मेरे साथ अच्छा सलूक किया तो उसके साथ अच्छा सलूक कर, ए अल्लाह जिसने मेरे साथ बदसलूकी की अल्लाह तो उसके साथ बुरा सलूक कर। और चार चीजें अमानत, रिश्तेदारी, माँ बाप के हुकूक और कुरान करीम है, क़यामत के दिन इन चारों की दुआओं को भी कबूल करेगा अल्लाह तबारक व तआला, वहीं इन चारों की बददुआओं को भी कबूल करेगा। अगर आप इनमें से किसी एक का हक अदा किए हैं अल्लाह तबारक व तआला उनकी दुआ को कबूल करके आपको जब दोज़खी का फैसला होने वाला था आप अल्लाह तबारक व तआला उनके उस दुआ को कबूल करके आपको जन्नत का फैसला सुनाएगा, ये भी एक मगफिरत की शक्ल है। मगफिरत की एक शक्ल यह भी है कि अल्लाह तबारक व तआला आपसे कहे कि आप जाओ जन्नत को, आप जन्नत को जा रहे हैं,
रास्ते पर से पुल सिरात पर से आप गुजर रहे हैं। पुल सिरात किसको कहते हैं? वो बाल से भी बारीक, तलवार से भी तेज, झूले जैसा झूलता होगा अंधेरा रास्ता, ऊपर की जानिब बढ़ते हुआ एक रास्ता। उस रास्ते पर से आपको गुजरना है, फिर आप उसमें से कट कट कर नीचे गिरेंगे, फिर आपको उठाया जाएगा, फिर आप पुल सिरात पर से गिरेंगे, फिर कट कट कर गिरेंगे, फिर उठाया जाएगा। इस मरहले से गुजर कर आप जन्नत में दाखिल होंगे। ये भी एक मगफिरत की शक्ल है। मगफिरत की एक शक्ल यह भी है कि आपको दोजख में भेजा जाए, आपको आग में सुलाया जाए, आपको डंडे मारे जाए, आपको तकलीफें पहुंचाई जाए, आपके आंखों को सलाखों से छुड़ाया जाए, आपकी जबान को खींची जाए, आपके पैर और हाथ के सारे चमड़ों को उधेड़ा जाए, आपको गंदी पीप पिलाया जाए, आपको दोजखियों का कर पिलाया जाए, आपको कांटेदार फल खिलाया जाए, फिर अल्लाह तबारक व तआला आपको बुलाए और माफ कर दे, क्योंकि आपके पास ईमान। ये भी एक मगफिरत की शक्ल है। जब इंसान गुनाह करता है तो यह समझकर गुनाह करता है कि अल्लाह तबारक व तआला माफ कर देगा। हकीकत में अल्लाह तबारक व तआला माफ करता है। क्या आप जब गुनाह करते हैं यह सोचकर गुनाह करते हैं कि इस गुनाह के नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला मुझे दोजख में जलाएगा फिर माफ करेगा? क्या यह सोचकर गुनाह करते हैं, या आप जब गुनाह करते हैं यह सोचकर गुनाह करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे ऐसे ही माफ कर देगा? उमूमन जो भी इंसान गुनाह करता है वो ये समझता है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे ऐसे ही माफ कर देगा। ऐसे ही माफ करना है तो कौन सा गुनाह करना है? वो कौन सा जुर्म है जिसको अल्लाह तबारक व तआला ऐसे ही माफ कर दे? वो एक ही गुनाह है, वो है ला इल्मी में, कम इल्मी में, ना दानिश्ता तौर से मालूम नहीं, किसी ने किसी को मालूम नहीं कि यह गुनाह था, उसने कर लिया, उस गुनाह को अल्लाह तबारक व तआला ऐसे माफ करता है। उसके अलावा जो भी गुनाह है कम से कम उसके लिए माफी है। إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ। شرک کے علاوہ ہر گناہ کو معاف کرتا ہے۔ کس نے کہا کہ آپ معافی مت مانگو؟ کس نے کہا یہ بات؟ کم از کم آپ کو معافی مانگنا ہے تب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف کرے گا۔ یہ مغفرت کی شکل ہے۔ جب یہ شکل آپ کے سامنے واضح ہے تو پھر آپ کون سے گناہ کریں گے؟ حقیقت میں جو سچا پکا مسلمان ہوتا ہے، بالخصوص جو داعی ہوتا ہے، وہ تو چھوٹے گناہ بھی نہیں کرے گا۔ تو کیسے کریں گے؟ آپ لسٹ نکالیے، آپ کی زندگی میں 15-16 چھوٹے چھوٹے گناہ ہوتے ہیں، یہ ایک یا دو یا چار بڑے گناہ ہوتے ہیں۔ جب اگر آپ اللہ کے دین کا کام کرنا چاہتے ہیں، کیا آپ ان چھوٹے موٹے اور چھوٹے کم از کم جو چھوٹے کم عدد کے جو گناہ ہیں، کیا آپ اپنے آپ کو اس سے باہر نہیں نکال سکتے؟ بالکل نکال سکتے ہیں۔ ایک گناہ سے نکلیے اور ایک نیکی میں آپ اپنے آپ کو شامل کیجیے۔ جب آپ یہ فیصلہ کر کے چلتے ہیں کہ آپ سے چھوٹے گناہ بھی نہیں ہونا ہے، تو پھر شیطان آپ کے پاس آتا ہے اور آ کر کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ صحیح علم کی دعوت دے رہے ہیں، آپ کے پاس صحیح علم بھی ہے، قرآن و سنت بھی آپ کے پاس ہے، بڑا گناہ بھی نہیں کر رہے ہیں، چھوٹے گناہ بھی نہیں کر رہے ہیں، تو آپ تو جنتی ہیں، آپ تو جنتی ہیں۔ اب آپ کو کیا ضرورت ہے کہ لوگوں کو دعوت دیں؟ کیا ضرورت ہے میرے بھائی؟ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ صرف آپ جنت میں جانے کے لیے دعوت کا کام نہیں کر رہے ہیں، بلکہ آپ کے دعوت کا مقصد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت کا مقصد ایک تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف جنت میں جانے کے لیے دعوت نہیں دیے تھے، لوگوں کو جنت میں لے جانے کے لیے دعوت دیے تھے۔ آپ صرف جنت میں جانے کے لیے اگر دعوت کا کام کر رہے ہیں، تو آپ اتنا کام کر لینے سے آپ جنتی ہو جا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو جنت میں جانے کے لیے جانے کے ساتھ ساتھ آپ 10 آدمی کو جنت میں لے جانا چاہتے ہیں، تو یہ آپ کا اگر یہ مقصد ہے، تو آپ کہاں تک مطمئن رہ سکتے ہیں؟ اور ایک مومن اطمینان کی زندگی کب گزار سکتا ہے؟ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کو دیکھیے، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون۔ اتنے سارے قربانیوں کے باوجود کبھی بھی اطمینان کی زندگی نہیں گزار رہے تھے کہ مجھے جنت مل جائے گی۔ یہ ایسے مسئلے، جب آپ ایسے ہیں تب پھر شیطان آپ کے پاس آ کر کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ صحیح معنی میں دائی ہے، لوگوں کو دعوت دیتے ہی رہیں گے، مجھے سمجھ میں آ گیا، ایک کام کرنا، جس آدمی کے پیچھے میں محنت کیا ہوں اس کے پیچھے نہیں کرنا، اب بہت سارے دین کے کام کر لینا، یہ بھی کر لو، یہ بھی دین کا کام، یہ بھی کر لو، یہ بھی دین کا کام، یہ بھی دعوت کا کام، وہ بھی دعوت کا کام، بہت سارے کاموں میں آپ کو مشغول کر دے گا، لیکن ایک غیر مسلم کو آپ دعوت نہیں دے سکتے، کیونکہ شیطان کبھی نہیں چاہتا کہ آپ کسی غیر مسلم کو دعوت دے دے، کیونکہ ایک غیر مسلم کے پیچھے وہ محنت کر کے اس کو دوزخ میں بنایا ہے، اور آپ آ کر اس کو جنتی بنانے کی بات کرتے، وہ کبھی محسوس نہیں کرے گا، اس لیے آپ کو بہت سارے کاموں میں لگا دے گا، اس موضوع میں آپ کو لگنے نہیں دے گا، کیونکہ اگر آپ اس کے پیچھے لگ جائیں گے تو شیطان کی ساری کوششیں فیل ہو جائیں گی۔ یہ دعوی کے لیے ایک سب سے مشکل مرحلہ ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا کہ دعوی کے لیے سب سے مشکل مرحلہ ہے،
कि कर्जे को बदल देना, जिस काम में लगे हुए हैं उस काम से हटा देना, और काम के नाम से, बेकाम के नाम से नहीं, काम के नाम से, काम के नाम से उसे काम से हटा देना, ये शैतान की सबसे मुश्किल और सबसे कठिन आजमाइश है। अगर आप इसमें कामयाब हो जाएंगे तब आप दाई। इसकी कामयाबी की शक्ल क्या है? रोजा आप जायजा ले, क्या आज मैंने किसी को दावत दी है? अगर आप आज के दिन नाकाम है तो आप हर दिन नाकाम हो जाएंगे। हर दिन आप देखना है, अगर आप आज काम नहीं किए तो रात को तौबा करके सोना है, दूसरे दिन काम करना है। रोजा आप सोने से पहले मुहासबा करना, आज मैंने किसको दावत दी। अगर आप ऐसा रहेंगे फिर शैतान आपके पास आएगा। उसकी एक और शक्ल, अजीब गरीब शक्ल, वो आपके खानदान को आपके खिलाफ लाके खड़ा करेगा। शुरू में मोहब्बत के साथ आएंगे, कहेंगे कि बेटा कहाँ जा रहे हो, क्यों कर रहे हो ये सब। फिर आगे चलकर थोड़ी मुखालिफत होगी, आपके खानदान के बड़े आपकी मुखालिफत करेंगे और कहेंगे अल्लाह का काम करना तो आपको ही करना है क्या, दुनिया के बहुत सारे लोग काम करने वाले, आप करो तो ये दीन का काम है। इस तरीके से ताने देंगे। अगर आप उन सबको समझाने लगेंगे कि अब्बा हुजूर या दादा हुजूर ये काम आपका भी है, ये आपके लिए जिम्मेदारी है, शैतान वहां से भी हट जाएगा। फिर आपके खिलाफ आपके खानदान वाले खड़े होंगे, आपके मोहल्ला वाले खड़े होंगे, आपके माशरे वाले खड़े होंगे, सारे इंसान और जिन्नात को आके आपके खिलाफ लाके खड़ा करेगा। पूरी दुनिया आपकी मुखालिफत करेगी सिर्फ इसलिए कि आप अल्लाह के लिए लोगों को दावत दे रहे हैं। जब ये बात है तो क्या किया जाए? रोजाना आप मुहासबा करके सारे हालात का मुकाबला करते हुए अल्लाह के लिए काम करते जाना, करते जाना, करते जाना, यहां तक कि इस रास्ते में मौत आ जाए। जब आप इस मरहले से चलेंगे तब अल्लाह तबारक व तआला ने वादा किया है, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तख़ाफू वला तहज़नू वअब्शिरू बिल जन्नति लती कुंतुम तुअदून। रब्बुनल्लाह, रब्बुनल्लाह जिसकी दावत होती है और उस पर इस्तक़ामत के साथ रहते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्तों का निज़ाम उनके साथ होता है, वो बड़े निडर होते हैं, बहुत हिम्मत वाले होते हैं और उनको यकीन होता है कि उनको उसके रास्ते में जन्नत है। और जो जिस इंसान के अंदर दावत के मैदान में ये जज्बा रहेगा, अल्लाह तबारक को ताला उसको कामयाब करेगा। और जब ये साहब इस्तेकामत बन जाएगा, शैतान उसको छोड़कर भाग जाएगा, क्योंकि जब फरिश्ते आगे आने लगते हैं शैतान अपना दामन छोड़ा के भागता है। ये मंजर बदर के मैदान में अबू जहल ने भी देखा था। मुख्तसर इन सारी बातों का खुलासा ये है कि अल्लाह के दीन की खिदमत हर हाल में हमें करनी है, शैतान की मुखालिफत हर हाल में करनी है। एक इंसान को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ बुलाना ये हमारी पहली जिम्मेदारी है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला कुरान सुन्नत के मुताबिक अपने आप को बना ले, लोगों को शैतान के कचोकों से महफूज रखकर लोगों को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ बुलाने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر